हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे इस नए टॉपिक पर। मैं आज जिस टॉपिक पर डिस्कस करने जा रहा हूँ ये बच्चों के टॉपिक पर है कि बच्चे को फीवर आता है, बच्चों को खांसी है, सर्दी है, बुखार है, ठीक है। तो उसके लिए आपको किस तरह से ट्रीटमेंट करनी है। जब कोई भी बच्चा आपके क्लिनिक में आता है, आने के बाद बता रहा है कि मेरे बच्चे को खांसी है, सर्दी है, बुखार है, इस तरह की बच्चे आते हैं आपको, सबसे पहले आपको बच्चे के बारे में पूरी डायग्नोसिस करनी है, पूरी जानकारी लेना है कि बच्चे को बुखार यानी फीवर कब से आ रहा है, कौन कौन से टाइम पे आ रहा है, ये कब से है, इससे पहले कौन सी दवाई चलाई है। ये सारा जानकारी लेने के बाद ही आप ट्रीटमेंट शुरू करें। आप बच्चे को देखिए कि बच्चों के सिम्टम क्या है, बच्चे का कंडीशन है क्या। बच्चे का कंडीशन देखने के बाद अगर आप उसका इलाज करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाएगा किस तरह से उनकी ट्रीटमेंट करना है। अगर बच्चा 0 से 1 साल के बीच है, ये 6 महीने 1 साल के बीच है, उसकी ट्रीटमेंट कैसे करनी है, या 0 से 1 साल का बच्चा है उसका ट्रीटमेंट कैसे करना है, मैं आपको वीडियो के माध्यम से सभी जानकारी देना चाह रहा हूँ। तो आप मेरी इस वीडियो को एंड तक देखिए। हाँ, मैं आपको ये भी बता दूंगा कि कोई भी वीडियो देखने के बाद आप तुरंत अपने से ट्रीटमेंट न करें। कोई अगर प्रैक्टिशनर है तो वो भी बच्चे के सिम्टम को देखे, उनके बाद ट्रीटमेंट करें। ऐसा नहीं कि वीडियो देखिए, आप वीडियो देखने के बाद तुरंत आप दवाई जो है बच्चे को देना चालू कर दिए। उस तरह से नहीं करना है आपको, उस तरह से नहीं करना है आपको। आपके अंदर जानकारी है तभी आप करें, लेकिन अपने मन से कोई ट्रीटमेंट ना करें। तो मैं बताने जा रहा हूँ कि आपको ट्रीटमेंट किस तरह से करनी है। अगर बच्चे को लगातार 3 से 4 दिन तक बुखार है, बुखार छूट नहीं रहा, वो काल-पुल दे रहा है, नहीं छूट रहा, तो सारी जानकारी लेने के बाद आप सबसे पहले बच्चे को जिथ्रोक्स या एजिथ्रोल जूनियर, एजिथ्रोमाइसिन कंपोजिशन आता है, वो उसका ड्रॉप लेना है। ओडी यानी दिन में 1 बार, दोपहर में। अगर 0 से 6 महीने के बच्चे हैं तो उसको 1.5 ml देना है। अगर 0 से 1 साल के बच्चे हैं तो उनको 2.5 ml देना है, ठीक है। लेकिन बच्चे का वेट भी देखना है कि कितना केजी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या लेना है, कालपोल ड्रॉप। क्या है, कालपोल ड्रॉप। कालपोल ड्रॉप आपको बीडी देना है सुबह शाम। अगर वही बता दो कि 6 महीना है, 6 महीना मंथ है, 6 मंथ है तो 1.5 ml देना है 2 टाइम, और 1 ईयर है तो 2.5 ml देना है। उसी तरह आपको लेना है स्विच, सेपोडेक्सिन, ओरल सस्पेंशन इसमें से मिला हुआ रहता है, ये भी आपको 1.5 ml देना है, ठीक है। उसके बाद खांसी के लिए आपको मैकबेरी आता है, उसके बाद जो है ये एस्कोरिल आता है, ठीक है। चित्रोस आता है, बहुत तरह का आता है, वो आपको वो लेना है। वो भी बीडी देना है 1.5 ml 1 ईयर के लिए, 2.5 ml। उसके बाद आपको मोन्टीमेंट एलसी की ड्रॉप आता है, सिरप आता है, वो भी आपको ओडी यानी 1.5 ml रात में, ओनली फॉर रात में देना है। कितना टाइम है, रात में ओनली। ये जो मोन्टीमेंट एलसी है इसको रात में देना है। और एजिथ्रोल जूनियर जो एजिथ्रोमाइसिन मिला हुआ है इसको आपको दोपहर में देना है, ठीक। और उसके साथ साथ आपको ए टू जेड सिरप भी देना है जो मल्टीविटामिन में काम आता है। ये सारी दवाइयाँ आप चलाएंगे तो ऑटोमेटिकली बच्चे की जो है थोड़ा सा वीकनेस बन रहेगा, कमजोरी बन जाएगा। तो इसके लिए आपको ए टू जेड यानी मल्टीविटामिन आपको चलाना है, ये भी बीडी चलाना है 1.5 ml 2.5 ml, जिस तरह से वेट है उसी हिसाब से। उसके बाद आपको एरिस्टोजाइम यानी जाइम में भी कुछ चलाना है, ठीक है। वही बीडी चलाना है ताकि ये सारी दवाइयाँ जब आप चलाएंगे तो बच्चे को अनडाइजेसिस ना हो, डाइजेस्ट कर सके, यानी कि वो पचा सके, लेकिन यानी कि उसकी डाइजेस्टिव सिस्टम बना रहे, संतुलन ना बिगड़े, इसके लिए आपको एरिस्टोजाइम बीडी सुबह शाम देना है। ये ट्रीटमेंट करें
आपको 3 दिन ट्रीटमेंट करना है। उसके बाद उनको बोलना है कि 3 दिन के बाद आप मुझे आके बताएं कि पेशेंट की कंडीशन क्या है, यानी बच्चे का कंडीशन क्या है। ठीक। आप कोई भी दवाई बगैर डॉक्टर की सलाह से ना लें, क्योंकि बगैर डॉक्टर की सलाह से आप दवाई चलाते हैं, क्या पता वो दवाई साइड इफेक्ट कर सकता है। ठीक है, तो आप डॉक्टर की सलाह से लें। इस तरह की और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।